हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं हैकर्स चैनल में। मैं आपके यूट्यूब पर नया आया हूं। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। मैं आज आपको एयर गन बनाना सिखाऊंगा, वो भी इंजेक्शन से। प्लीज़ आप घर पे कोशिश ना करें करने की, ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। देखिए, अब मैं आपको सिखाता हूँ। जो ये इंजेक्शन है और इसकी ये सिरिंज होती है, जो ये देखो ये होती है, इसको प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान से इसको इसमें ही लगा के बनाना। अगर आप बनाना चाहें तो प्लीज़ इसको घर पे करने की कोशिश ना करें, आप किसी बड़े की सहायता से बनवाएं। इसको लेके इसमें थोड़ा सा मोमबत्ती होती है जो 1-2 रुपए की आ जाती है घर से। इसको इसमें यूँ ये इस ऐसे करके इसको अंदर भरना है, थोड़ा सा तोड़ तोड़ के इसके अंदर भरना है। देखिए, मैंने पहले से भर रखा है इसमें। आपके घर में छोटी मोटी सीजर होंगी ऐसी, नहीं 10 रुपए की मिल जाती है दुकानों पे। लेके इसको दबाना है अच्छी तरह से, ठीक है दोस्तों। मैं ऐसे दबाना है, ऐसे दबाकर इसको, जो इसका पंप होता है, इसको खींच के इसमें लगा के ना ढंग से दबाना है इसको। और फिर देखना है कि हवा रुक रही है या नहीं। देखो, अभी हमारे में पार जा रही है हवा। देखिए, देख देखिए ना, ये खींचा। अभी आपकी एयरगन बन चुकी है। मैंने सरल तरीका बताया आपको एयरगन बनाने का। देखिए, ठीक है। अब इसको गौर से देखना। आप देखिए, गई ना ऊपर के, गई ऊपर से। देखिए, अब इसी तरह मैं आपको जितनी आप इसमें इसको निकाल के खींचना है आपको। अगर इसके अंदर खींचोगे तो इसकी जो प्रेशर है वो बिगड़ जाएगा। तो देखिए, अब देखना आप, अब इसे एयरगन को देखना ये कितनी दूर तक जाती है। ठीक है, देखो गई ना अभी। अब देखिए, मैं आपको अच्छी तरह से और दिखाता हूँ। आप ये कह रहे होंगे ये तो थोड़ी सी दूर जा रही है। मैं आपको अच्छी तरह से दिखाता हूँ। देखिए, ये है एयरगन। इसको और दबा ले थोड़ा सा, जो बिगड़ गया है उसका प्रेशर, इसलिए थोड़ा सा और दबा ले। देखना, प्लीज़ आप इसको ऐसे ही चलाएं। इसको करके मत चलाएं। इसको आप ऐसे ही चलाएं तो ठीक होगा। किसी के अगर लग गई, प्लीज़ आप करने की कोशिश ही ना करें, ठीक है। बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, या बड़े पे करवा लेने पर इसको ऐसे ही चलाना, ठीक है। माय दोस्तों, माय फ्रेंड्स, इस हैकर प्ले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, और कमेंट में जो भी आपकी वो है, मैं उसको बनाऊँगा, जो लिख देना, उसको लिख के भेजना। मैं आपकी हर ख्वाहिश को पूरी करूँगा। मैं आपको हर चीज़ बनाना सिखाऊंगा। देखिए, मैं ये ढंग से दाब दिया है, मतलब इसका जो हवा है ना, देखना आप कितने प्रेशर से जाएगी, देखना। ठीक है, देखिए ये रहा इंजेक्शन। देखना, देखिए कहाँ जाके वो रही। दिख रही है आपको? शायद नहीं दिख रही होगी। देखो, कैमरा दिखा, देखो ये रही, ठीक है, दिख गई। अब इसको उठा के, ठीक है फ्रेंड्स, माय चैनल को लाइक कर दो, एक शेयर कर दो। मेरे पे अभी कैमरा नहीं है बनाने के लिए, मैं फ़ोन से ही यूज़ कर रहा हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को इतना सब्सक्राइब कर दो कि मैं आगे तक बढ़ पाऊँ। थैंक यू दोस्तों।